नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं न्यूज़ 50 इंडिया और आज हम मौजूद हैं नोएडा दिल्ली एक्सप्रेसवे पर। और आज हम कुछ यहाँ पर युवा लोग मौजूद हैं, हम इनसे बात करना चाहते हैं कि इस बार 2022 में चुनावी माहौल क्या है और ये युवा क्या चाहते हैं। ये दोबारा से बीजेपी को लेकर आना चाहते हैं यूपी में, या फिर अरविंद केजरीवाल को, या फिर अखिलेश यादव को। ये हमारे साथ कुछ लोग हैं, अभी हम इनसे कुछ पूछना चाहते हैं। जी, क्या नाम है आपका? शहजाद अंसारी। कहाँ से हैं आप? मैं प्रॉपर नोएडा से। अभी हमने आपको देखा कि आप यहाँ पे कुछ नारेबाजी कर रहे थे कि जय समाजवाद, जय अखिलेश। तो आप इस मामले पे क्या कहना चाह रहे हो कि इस बार अखिलेश आ रहे हैं क्या? अखिलेश 300 प्लस आ रहे हैं। बाबा जी, जो बाबा योगी आदित्यनाथ हैं, यूपी के सीएम हैं मौजूदा, वो कहते हैं कि अखिलेश तो इस बार कहीं भी नहीं है, 20 सीट पर ही सिमट रहे हैं। वो तो और भी बहुत सारे कुछ कहते हैं, बहुत सारे वादे किए थे, बहुत सारी चीज़ें लोगों को सपने दिखाए थे, हुआ तो कुछ नहीं। तो बाबा जी और हमारे बीजेपी के जितने भी लीडर हैं वो तो यही कह रहे हैं कि 2022 में फिर से भाजपा सरकार आ रही है यूपी में। आप इस मामले पे क्या कहोगे? भाजपा सरकार, आपको भी पता है, किसी भी कीमत पे नहीं आ सकती। अखिलेश की लहर है, लहर रहेगी, क्योंकि उन्होंने काम किए हैं युवाओं के लिए, बेरोजगारी के लिए, लोगों को रोजगार दिया है, 100 नंबर चलाए, एम्बुलेंसें चलाई हैं, महिलाओं के लिए योजनाएं दी हैं, पेंशनें बांधी हैं। बताइए, हमारा लखनऊ वाला एक्सप्रेसवे बनाया है 21 महीनों में 300 किलोमीटर का एक्सप्रेसवे। तो योगी आदित्यनाथ ने भी अपने सीएम रहते हुए बहुत सारे एक्सप्रेसवे बनाए, बहुत अच्छे काम करे हैं। लॉकडाउन में उन्होंने पब्लिक का भी बहुत साथ दिया है, ऐसा मानना है सबका। साथ दिया है, हमने भी देखे थे, हमने भी न्यूज़ें देखी थी, हमने भी सोशल नेटवर्क पर देखा था किस तरीके से लोगों को, भूखे प्यासे लोगों को भी मारा जा रहा था, पीटा जा रहा था। किसी को सहारा देने के बजाय उन्होंने उन पे अत्याचार करे। नहीं, जितना हमारे सीएम योगी आदित्यनाथ पर हुआ था, उन्होंने उससे बढ़ चढ़कर देश के लिए बहुत कुछ किया है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कुछ नहीं किया। लॉकडाउन में भी लोगों को बहुत सहारा दिया था उन्होंने, लोगों की पेंशनें बांधी थी। जिस टाइम पे पैसे की बहुत मारामारी हो रही थी, उस टाइम पे लोगों को खातों में उन्होंने 500 हजार रुपए डाले थे। तो आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि बीजेपी सरकार इस बार आने वाली नहीं है? 500 रुपये से भैया क्या हो रहा है? आजकल तो 2 किलो तेल आ रहा है 500 रुपये में। 2 किलो तेल 500 रुपये में इतनी महंगाई कर दी है, हद लिमिट पार हो चुकी है महंगाई की। आपकी बातों से ऐसा लग रहा है कि आप अखिलेश के ज़्यादा ही बड़े फैन हैं, क्योंकि आप अखिलेश की जरा भी बुराई सुनना नहीं चाह रहे हैं। बात अखिलेश यादव की नहीं है, बात है उनके कामों की, उनकी योजना की। युवा नेता है, युवाओं के लिए सोचते हैं, रोजगार दिया है। हमेशा ही उन्होंने एक अलग तरीके से दिशा में सरकारें चलाई हैं। 19-20 सरकारों में गड़बड़ी 1% हो जाती है, हम इस बात के लिए एग्री हैं, लेकिन अखिलेश ने जो युवाओं के लिए क्या है वो आज तक कोई नहीं कर पाया। हमारे देशवासियों का कहना है कि जब से बीजेपी सरकार आई है तब से यूपी के अंदर से गुंडा राज खत्म हो गया है। गुंडा राज तो खत्म गया है जी। पुलिस वाले एक आम आदमी को बड़े अभद्रता से व्यवहार करने लग गए हैं। तो इस तरीके से हम खुश नहीं हैं, कुल मिला के हम खुश इस सरकार से। अच्छा, चलो कोई ना, हम बात करते हैं दूसरे भाई से। जी, क्या नाम है आपका? मारूफ चौधरी। मारूफ चौधरी, कहाँ से हैं आप? हल्द्वानी से जी। हल्द्वानी, कहाँ पे पड़ता है हल्द्वानी? ग्रेटर नोएडा जी। ग्रेटर नोएडा। तो आप क्या कहना चाहोगे इस मामले में कि सपा सरकार आ रही है, बीजेपी सरकार आएगी? सर, समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी की श्योर कह रहे हो आप? जी 100% 101%। हमें तो नहीं लग रहा कि समाजवादी आ रही है। समाजवादी आएगी सर, 100%। जहाँ हम घूम रहे हैं, हम तो देख रहे हैं कि बीजेपी का बोलबाला है। सर वो नहीं, समाजवादी पार्टी 300 प्लस आएगी। 300 प्लस आएगी, इतनी उम्मीद से कह रहे हो आप? हाँ जी। अच्छा, चलो इनसे बात करते हैं। जी, आपका क्या नाम है? हमारा नाम है जी मुनीम चौधरी। आप कहाँ से हैं? हम जी ग्रेटर नोएडा से हल्द्वानी गाँव। अच्छा, आप सब एक ही गांव के हो? जी। तो आप क्या कहना चाहोगे इस मामले पे जो हम कह रहे हैं कि इस बार बीजेपी की सरकार आ रही है, सपा की सरकार आ रही है? सपा की। सपा की? आप भी सपा के समर्थक हो? जी। और केजरीवाल कहाँ पर है इस बार? केजरीवाल के नाम से आप हंस क्यों रहे हैं? केजरीवाल तो दिल्ली में बहुत अच्छे सीएम रहे हैं, बेस्ट अवार्ड मिला है। नहीं, उनके लिए गलत थोड़ी बोल रहे हैं हम। नहीं, आप हंस रहे हो ना उनके नाम पे। सर एक्चुअली क्या है ना, केजरीवाल अपनी जगह ठीक है, पर यहाँ तो सपा की ही लहर है। जय अखिलेश, जय समाजवाद। अच्छा, यहाँ पे सपा ही आनी है? जी। तो बीजेपी का कोई रोल नहीं? जी नहीं। चलो जी, अब देखते हैं। पहला चरण हमारे यहाँ पर 10 फरवरी को है और उसका रिजल्ट 10 मार्च को आने वाला है। ये चीज़ तो जब भी क्लियर होगी कि सरकार किसकी है और कौन सत्ता में आ रहा है, कौन मुख्यमंत्री बनेगा। ये चीज़ का फैसला तो 10 मार्च को पब्लिक के हाथ में है कि जब पहला चरण में वोटिंग होगी 10 फरवरी को, तो वो पब्लिक डिसाइड करेगी किसे सीएम बनाना है और किसे नहीं। और जुड़े रहिए हमारे न्यूज़ 50 इंडिया से, हम देंगे आपको ताज़ा अपडेट।